सो गाइस वीडियो का एंड तक जरूर देखें, सब्सक्राइब एक लाइक करके जरूर देना। अबे क्या हुआ भाई, इतना कुछ कैसे हो रहा है? अरे भाई तेरे भाई ने एक मस्त रिंगटोन लगाई है, ये ले तू भी सुन। अबे छी, कितनी गंदी रिंगटोन है, इधर दे। ये रिंगटोन और ये सुन। हिंदू और मुस्लिम में कुछ नहीं होता है भाई, ये देखो दोस्ती निभाने वाले निभा जाते हैं। और देखो कितनी अच्छी भाई ने रिंगटोन लगाई थी।